हेलो दोस्तों, आज आलू सोयाबीन बनाने वाला हूँ। सबसे पहले कढ़ाई चढ़ा के तेल डाल देता हूँ। सबसे पहले सोयाबीन फ्राई करने के लिए डाल देता हूँ। डालने के बाद ऐसे ही हल्का हल्का चलाते रहूंगा। इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूंगा और नमक को चला के मिक्स कर देता हूँ। देख सकते हैं मेरा सोयाबीन फ्राई हो चुका है। अब इसमें बॉयल किया हुआ आलू डाल दूंगा। आलू डालने के बाद थोड़ी देर तक चलाता रहूंगा। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालूंगा। इसके बाद इसमें हल्दी और मिक्स मसाला भी डाल दूंगा और लास्ट में हरा मिर्च डाल देता हूँ। इसके बाद सब कुछ अच्छा से मिलाने लगता हूँ। सब कुछ अच्छे से मिलाने के बाद इसमें पानी डाल देता हूँ। पानी डालने के बाद कुछ देर तक उबलने के लिए छोड़ देता हूँ। देख सकते हैं मेरा आलू सोयाबीन का सब्जी बनकर रेडी हो गया है। देखने में तो स्वादिष्ट लग रहा है। अब खा के देखता हूँ कैसा लगता है। आलू सोयाबीन तो बहुत ही स्वादिष्ट बना है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।